कराची में मानसून की पहली बारिश, जिसके बाद सड़कें बन गई हमारी तालाब और शाहराहें भाई वो तो दरिया का मंजर पेश करने लगी। लिहाजा जो बंदा अपनी गाड़ी में निकला उसने अपनी गाड़ी में बैठकर कश्ती की फील ली और आपको एक टिकट में दो मजे मिल गए। बिजली का निजाम दरहम बरहम होकर रह गया। इस शहर के अंदर 9 लोग जाबहक हो गए। वो कचरा जो पिछले 5 सालों से माशाल्लाह हमारे शहर की सड़कों की रौनक बढ़ा रहा था, वो पानी पड़ने के बायस मजीद आगे आ गया। नाले उबल गए, मेन होल्स उबल गए, गुजर नाले की कैफियत बहुत खराब हो चुकी है और इसके साथ साथ मवेशी मंडी में इतना पानी भरा है कि वहां से बस गायें निकालकर और मछलियां छोड़ने की जरूरत बाकी है कि जिसके बाद वो पूरा समंदर का मंजर पेश करना लगेगा। ऐसे वक्त के अंदर ये भी बता दें कि भाई महकमा मौसमियात ने पहले ही कह दिया था कि कराची में बारिशें हो सकती हैं, लिहाजा तैयारी पकड़ लेनी चाहिए थी। लेकिन हमारे इदारे ठहरे मन मौजी के पहले जहमत कौन करे, वक्त आने पर देखेंगे। लेकिन जब वक्त आया तो KMC माशाल्लाह कुप्पी पीकर सोती रही और के इलेक्ट्रिक वो अंग्रेजी पी के सो रहे थे क्योंकि उन्होंने हराम में हमारा ज्यादा पैसा खाया है। अच्छा जी, इस कैफियत के अंदर हमारे मेयर कराची वसीम अख्तर और गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल दोनों शख्सियात ख्वाब गफलत से जागी और रोमांटिक मौसम का मजा लेने के लिए दोनों भाई बाहों में बाहें डाले घरों से निकले और पहुंचे कहां पर, पठान के होटल पर। ऐसे वक्त के अंदर जब कराची के लोग पानी में डूब रहे थे तो ये दोनों शख्सियात चाय में पराठे डुबो डुबो कर खा रही थी और मजे उड़ा रही थी। देखो जरा। यार